दोस्तों मिट्टी के कटाव को रोकने का जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है ना, ये है, ये पहाड़ी पर बनी हुई नालियाँ। ये पूरा पहाड़ है और मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए इस तरह की नालियाँ बनी हुई हैं ताकि सारा पानी जो है बिना मिट्टी को काटे हुए सीधे तालाब में गिरे, झील में गिरे। तो ये मृदा संरक्षण का सबसे बेहतरीन एक एग्जाम्पल हम मान सकते हैं। ये पूरा पहाड़ है, देखिए।